Welcome to Happy Milestone Family. जंगल के एक छोटे से तालाब में टेरी नाम का एक बातूनी कछुआ रहता था। टेरी अपने आसपास के सभी लोगों के साथ कहानियाँ, चुटकुले और कभी कभी अपने विचार साझा करते थे। उसके सबसे अच्छे दोस्त गिन्नी और जीना नाम के दो खूबसूरत हंस थे। वे टेरी को बहुत पसंद करते थे। सूखे के कारण जंगल असामान्य रूप से शांत हो गया था, जिससे जंगल में तालाब और नदियाँ सूख गयी। एक दिन गिन्नी और जीना अपने चेहरे पर गंभीर भाव लिए हुए टेरी के पास पहुँचे। गिन्नी ने शुरुआत की, टेरी, तालाब सूख रहा है, हमें जंगल के उस पार दूसरे स्थान पर जाने की जरूरत है, अन्यथा सभी लोग शीघ्र ही मर जाएंगे। जीना ने अपनी आवाज में उदासी के भाव के साथ कहा, तुम्हारे लिए चलना बहुत दूर है टेरी, लेकिन हमारे पास एक योजना है। टेरी अचानक अपने दोस्तों को खोने के डर से चिल्लाया, कृपया मुझे अकेला मत छोड़ो, मैं कुछ भी करूंगा, बस मुझे पीछे मत छोड़ो। मैं वादा करता हूं कि मैं अच्छा व्यवहार करूंगा और आपकी बात सुनूंगा, इसके बाद मैं कम बोलूंगा और अधिक सुनूंगा। गिन्नी और जीना मुस्कुराए और समझाया, हम तुम्हें दूसरे तालाब तक ले जाएंगे, लेकिन तुम्हें अपने मुंह से एक छड़ी पकड़नी होगी, और टेरी तुम बात नहीं कर सकते, नहीं तो आपका गिरना निश्चित है। एक शब्द भी नहीं, मैं वादा करता हूँ मैं आपकी बात सुनूंगा। उन्हें एक मजबूत छड़ी मिली और टेरी ने छड़ी को मजबूती से पकड़ रखा था। गिन्नी ने एक तरफ से पकड़ा और जीना ने दूसरा, और अपने पंखों के साथ उन्होंने टेरी को हवा में उठा लिया। जैसे ही वे जंगल के ऊपर से उड़े, टेरी आश्चर्यचकित रह गया। वह चिल्लाकर अपने आश्चर्य को प्रकट करना चाहता था, उसे खुशी से दिल खोलकर चिल्लाना था, लेकिन उन्हें अपना वादा याद आया और वे चुप रहे। नीचे जानवरों ने ऊपर देखा, उन्हें विश्वास नहीं हो रहा था। क्या वह कछुआ उड़ रहा है? अगर मैंने इसे अपनी आंखों से नहीं देखा होता तो मुझे विश्वास नहीं होता। जानवरों को यह बहुत मजेदार लगा, वे चिल्लाए और हंसे। कछुआ अब नाराज हो गया था, खुद पर काबू न रख पाने के कारण उसने बोलने के लिए अपना मुंह खोल दिया। लेकिन जैसे ही उसने बोलने के लिए अपना मुंह खोला, उसकी छड़ी से पकड़ छूट गई और गिरकर चोट लगी, और इस तरह बेचारे कछुए को अपनी मूर्खता के कारण बहुत चोट लगी। Don't forget to hit that subscribe button, give us a thumbs up and share the video. Thank you.